हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बेस्ट फॉर योर सेल्फ। मैं हूं महबूब आलम। इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप भी कुछ इस तरह का एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। अगर आपको भी इस तरह का एप्लीकेशन बनाना है तो आप देखते रहिए इस वीडियो को। मैं इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि आप भी इस तरह का एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए चलते हैं हम लोग मेरे कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ इस एप्लीकेशन को बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपना ऐप का नाम रख लूँगा, क्रिएट न्यू ऐप। मैं अपना ऐप का नाम रख देता हूँ एनिमल साउंड। ठीक है, चलिए मैं एनिमल साउंड कर देता हूँ क्योंकि बहुत सारे एनिमल्स हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग के पास एप्लीकेशन बनाने के लिए ऐसा स्क्रीन आया है। तो सबसे पहला काम मैं ये करूँगा कि यहाँ पर देखिए नेम में, ऐप नेम में अंडरस्कोर है, इसको मैं रिमूव कर दूंगा क्योंकि जब मैं ऐसे ही इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करूँगा तो अंडरस्कोर के साथ आएगा जो कि ख़राब लगेगा। ठीक है, इसलिए मैंने इसको अंडरस्कोर को हटा करके स्पेस दे दिया है। ठीक है, और यहाँ पर मैं रेट, देखिए स्क्रीन 1 है, इसको मैं क्या करूँगा, ये कर दूँगा। ठीक है, नाम को एक्सचेंज कर दिया मैंने और मैं कलर ले लूँगा। चलिए जी ब्लू ले लेता हूँ। ठीक है, ब्लू। और यहाँ पर मैं देखिए स्क्रॉलेबल जो है ना, इसको आप टिक कर दीजिएगा। ठीक है, मैंने क्यों किया आपको बहुत जल्दी पता चल जाएगा। देखिए फिर इसके बाद से मैं यहाँ से लूँगा एक लेआउट, हॉरिजॉन्टल ड्रैग एंड ड्रॉप, फिर से हॉरिजॉन्टल ड्रैग एंड ड्रॉप, इसके बाद से फिर से एक। ठीक है, बस मुझे 3 की ज़रूरत है। ठीक है, तो पहले वाले पे मैं आऊँगा और इसका मैं लिख कर दूँगा फिल पेरेंट। दूसरे वाले पे भी सेम करूँगा मैं, सॉरी तीसरे वाले पे आ गए हम लोग, चलिए कोई बात नहीं। फिल पेरेंट, फिर दूसरे वाले पे भी फिल पेरेंट। ठीक है, और चौथे वाले पे भी मैं ले लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पर तो देखिए जैसे कि मैंने चौथे वाले पे यहाँ पर लिया है हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट, तो इसका भी पहले मैं फिल पेरेंट कर देता हूँ, फिर उसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए तो जैसे कि मान लीजिए हम लोग जो एप्लीकेशन बना रहे हैं, आपको बहुत सारे एनिमल का पिक लगाना है और साउंड लगाना है। ठीक है, मान लीजिए आपको 20 एनिमल का पिक लगाना है। ठीक है, तो आप क्या कीजिएगा, इधर एक पिक लीजिएगा, इधर एक पिक लीजिएगा, इधर एक पिक लीजिएगा, इधर। तो मान लीजिए ये वाले स्क्रीन पे तो 4 आ रहा है। ठीक है, इधर 2, इधर 4, इधर 6, इधर 8। ठीक है, हर लेआउट में 2 आ रहा है। ठीक है, हर हॉरिजॉन्टल में। ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ला करके आप यहाँ पर ला करके ऐसा छोड़ सकते हैं इसको। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर भी ये आ चुका है। तो इससे क्या होगा, आप जितना चाहे क्या नाम है, हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ले करके उसमें बटन लगा सकते हैं, फिर पिक भी लगा सकते हैं। ठीक है, कैसे लगा सकते हैं मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, मुझे फिलहाल अभी 6 ही पिक की ज़रूरत है। मैं यहाँ पर 6 पिक लगाने वाला हूँ, यानी कि 6 एनिमल का पिक्चर, और उसमें मैं साउंड ऐड करूँगा। ठीक है, इसलिए मैं यहाँ पर 4 लेआउट लिया हूँ, यानी कि हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट। आपको जितना लेना आप ले सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया। आप इस तरह से लेते चल जाइएगा, ड्रैग एंड ड्रॉप करके। ठीक है, तो आपका क्या होगा, एक ही स्क्रीन में बहुत सारा एनिमल का पिक्चर भी आ जाएगा और साउंड भी आप उसमें ऐड कर पाएंगे। ठीक है, मुझे फिलहाल 4 ही लेआउट की ज़रूरत है, हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट की, सॉरी। तो मैं 4 ही लेने वाला, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, तो पहले वाले पे मैं क्या करता हूँ, चलिए पहले मैं यहाँ पर आता हूँ। ठीक है, फर्स्ट वाले पे यहाँ पर मैं क्या रखूँगा, एक बटन लूँगा मैं, ड्रैग एंड ड्रॉप, फिर एक लूँगा मैं ड्रैग एंड ड्रॉप। अब करते हैं दूसरे वाले पे, ड्रैग एंड ड्रॉप, ड्रैग एंड ड्रॉप। अब तीसरे वाले पे ड्रैग एंड ड्रॉप एंड ड्रैग एंड ड्रॉप। ठीक है, तो फोर्थ वाले पे मैं क्या करूँगा, एक ऐड लगा दूँगा ताकि मेरा इससे अर्निंग हो। ठीक है, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, वेट, एक्सपेरिमेंट के ऑप्शन पे आकर के हम लोग लेंगे बैनर ऐड। आपको जो लेना आप ले सकते हैं। ठीक है, आपकी मर्जी। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कैसे आप ऐड बैनर लगा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बैनर ऐड भी ले लिया है। ठीक है, तो आप चलिए मैं बटन पे पिक्चर अपलोड करता हूँ। ठीक है, तो पहले बटन 1 पे आता हूँ मैं, और बटन 1 पे मैं टेक्स्ट को यहाँ से रिमूव कर लूँगा। ठीक है, चलिए जी रिमूव हो चुका है। यहाँ से मैं पिक्चर अपलोड करूँगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं बटन 1 पे मैंने लाइन का पिक्चर अपलोड किया है। ठीक है, इसका मैं हाइट डिसाइड करूँगा, मैं आपको दिखाता हूँ। रुकिए,
हाइट होगा इसका 140 पिक्सल, ठीक है, ठीक है। और इसका जो विड्थ होगा वो होगा 3 पैरेंट, ठीक है। देखिए ऐसा। अब बटन 2 पे आता हूँ मैं। यहाँ पर बटन 2 में मैं सेंड करूँगा, पिक्चर अपलोड करूँगा। मुझे जिस भी क्या नाम एनिमल का पिक्चर अपलोड करना होगा, आपको भी जिस भी एनिमल का पिक्चर अपलोड करना होगा आप कर सकते हैं। बटन 2 पे मैंने पिक्चर अपलोड किया है डॉग का, ठीक है। इसका भी हाइट होगा 140 पिक्सल, ठीक है। और इसका भी विड्थ होगा 3 पैरेंट, ठीक है। और इसका मैं टेक्स्ट को रिमूव कर दूंगा। तो आप भी कुछ इसी तरह से कर सकते हैं, ठीक है। अब बटन 3 पे, तो इसी तरह से आप बटन 1 पे, बटन 2 पे, बटन 3 पे, बटन 4 पे, बटन 5 पे, बटन 6 पे पिक्चर अपलोड करते जाइए। हाइट रखिएगा 140 पिक्सल और विड्थ रखिएगा फिल पैरेंट, ठीक है। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि पिक्चर कैसे अपलोड करना है और उसका साइज वगैरह कैसे डिसाइड करना है, ठीक है। मैं सिर्फ 2 ही में करके आपको बता दिया हूँ। चलिए मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा होगा, तो मैं इस वीडियो को यहीं पर पॉज कर देता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद से मैं जब 6 बटन पे पिक्चर अपलोड कर दूंगा तो इसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है, ठीक है। तो चलिए जी, मैंने यहाँ पर 6 बटन पे पिक्चर अपलोड कर दिया है और उसका मैंने हाइट रखा है 140 पिक्सल और विड्थ रखा है फिल पैरेंट, ठीक है। तो आप भी सब बटन पे हाइट 140 पिक्सल और विड्थ रखिएगा फिल पैरेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब पिक्चर अपलोड हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे की तरफ मैंने एक एडमॉब का बैनर ऐड लिया है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना कोड को पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने अपना बैनर ऐड कोड को कॉपी कर लिया है और यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको टेस्ट मोड को अनटिक कर दूंगा, वरना मेरा जो एडमॉब को जो बैनर ऐड होगा वो नहीं दिखेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ऐड कोड को पेस्ट कर दिया है। अब दूसरा काम मैं ये करूँगा कि यहाँ पर मैं, क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर मैं साउंड लूँगा, ठीक है, ताकि मैं जब बटन पे क्लिक करूँ तो मुझे लाइन का वॉइस सुना जाना चाहिए। जब मैं डॉग के बटन पे क्लिक करूँ साउंड प्ले होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से इसी के लिए मैं यहाँ पर साउंड लूँगा, ठीक है। तो साउंड लेने के लिए मैं यहाँ पर आऊँगा मीडिया पे। तो यहाँ पर देखिए मेरा 6 पिक है, यानी कि 6 एनिमल का पिक्चर है यहाँ पर, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ पर 6 साउंड लूँगा, ठीक है। तो मैं साउंड ड्रैग एंड ड्रॉप, ड्रैग एंड ड्रॉप, ड्रैग एंड ड्रॉप, एंड अगेन ड्रैग एंड ड्रॉप, ठीक है। तो आपके पास भी जितना भी पिक आपने एप्लीकेशन में आपने लगाया है, मान लीजिए 10 लगाया है, ठीक है। तो आप यानी कि 10 टाइम साउंड यहाँ पर लीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर 6 पिक लगाया है, इसलिए मैंने यहाँ पर 6 साउंड लिया है, ठीक है। तो मैं एक एक करके, मान लीजिए ये मेरा बटन 1 है, ठीक है। बटन 1 पे क्या करूँगा, लाइन वाला क्या नाम है, रिंगटोन अपलोड करूँगा, सॉरी वॉइस अपलोड करूँगा MP3। तो आप बटन 1 मान लीजिए आपका ये, ठीक है, साउंड 1 ये लाइन के लिए हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो साउंड 1 को मैं क्लिक करके यहाँ पर मैं सोर्स में आऊँगा और मैं लाइन वाला जहाँ पर भी मैंने रखा है वाले MP3 फाइल को मैं यहाँ पर अपलोड कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन रोड ये वाला मैं यहाँ पर साउंड 1 पे अपलोड कर लूँगा, ठीक है। तो इसी तरह से आप साउंड 1 साउंड 2 पे अपलोड करते जाइए, ठीक है। मान लीजिए ये मेरा बटन 2 है, ये मेरा हो गया साउंड 2, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, डॉग के लिए अपलोड करूँगा, ठीक है। देखिए डॉग बार्क, ठीक है, ये वाला। तो इसी तरह से मैं सब साउंड पे MP3 फाइल को अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है। इस टाइम मैं नंबर 3 पे करूँगा। नंबर 3 पे मेरा काइट है, ठीक है, इसलिए मैं काइट का यहाँ पर MP3 फाइल को अपलोड करूँगा, ठीक है। तो इसी तरह से मैं जल्दी जल्दी यहाँ पर सबको अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है। इस वीडियो को मैं यहीं पर पॉज करता हूँ, ठीक है। जब मैं पूरा सब पे यहाँ पर अपलोड कर लूँगा तब मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सब एनिमल के लिए यहाँ पर साउंड लेकर के सबका वॉइस यहाँ पर अपलोड कर लिया है, ठीक है। तो आप भी यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए जैसे कि यहाँ पर ये बटन 1 हो गया, ये बटन 2 हो गया, ये बटन 3 हो गया, ये बटन 4 हो गया। आप ऐसा करके डिसाइड कीजिए, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर बटन 1 इसको माना, ये बटन 2 माना, ये बटन 3 माना, ये बटन 4 माना, ये बटन 5, ये बटन 6, ठीक है। तो इसी तरह से जब कीजिएगा तो आपको बहुत आसानी हो जाएगा, ठीक है, कोडिंग करने में। तो यहाँ पर मैंने सब एनिमल के लिए वॉइस को अपलोड कर लिया, ठीक है। तो यानी कि अब हम लोगों का काम कंप्लीट हो चुका है डिजाइनिंग का। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसका कोडिंग कैसे करना है। तो कोडिंग करने के लिए आ जाइए ब्लॉक पे और यहाँ पर आप लीजिएगा बटन 1, वेन बटन 1 क्लिक, ठीक है। फिर इसके बाद से आपको लेना है साउंड ये वाला प्ले, ठीक है। फिर इसके बाद से वेन स्क्रीन 1 इनिशियलाइज,
ये ऐड दिखाने के लिए होगा, ठीक है, बैनर ऐड। अगर आपने इंटरनेशनल ऐड लगाया है तो आप इंटरनेशनल वाला लाके यहाँ पर चिपका दीजिएगा, ठीक है। सेम टू सेम मैंने बैनर ऐड लगाया तो यहाँ पर मैं बैनर ऐड को चिपकाया हूँ, ठीक है। बस ये आपको यहाँ पर लाके इसको छोड़ देना, ठीक है। अब आते हैं बटन पे काम करने के लिए, ठीक है। जब बटन 1 पे क्लिक हो तो हम लोगों को क्लाइंट का वॉइस प्ले होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सॉन्ग 1 पे ऑलरेडी लाइन का वॉइस है, सॉन्ग 2 पे मैंने देखिए है ना डॉग का यहाँ पर वॉइस को अपलोड किया है। सॉन्ग 3 पे मैंने क्या नाम है कैट का अपलोड किया है। सॉन्ग 4 पे मैंने मुर्गा का वॉइस अपलोड किया है, ठीक है। तो आप इसी तरह से कीजिएगा तो आपको बहुत आसानी हो जाएगा। कैसे आसानी होगा मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए ये तो हो गया बटन 1 के लिए काम हो चुका है, ठीक है। इसी को मैं कॉपी कर लूँगा, डुप्लीकेट। मैंने 6 बटन लिया है, तो आपने जितना भी बटन लिया है आप उसी हिसाब से कॉपी कीजिएगा, ठीक है। चलिए जी 6 बटन हो चुका है यहाँ पर, देखिए बहुत ईजी है। देखिए ये बटन 1 का काम कंप्लीट है। ये हो गया बटन 2, ये हो गया सॉन्ग 2, ठीक है। ये हो गया बटन 3, ये हो गया सॉन्ग 3, ये हो गया बटन 4, ठीक है। ये हो गया सॉन्ग 4, ये हो गया बटन 5 वेट, और ये हो गया सॉन्ग 5, ये हो गया बटन 6, ये हो गया सॉन्ग 6, ठीक है। कितना ईजी है। अगर आप ऐसे करके कीजिएगा तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा, यानी कि कोडिंग करने में आपको बहुत आसानी हो जाएगा, ठीक है। तो बस अब हम लोगों का एप्लीकेशन बनके तैयार है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आकर के इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन का लोगो अपलोड नहीं किया है, ठीक है। कोई बात नहीं, आइकॉन अपलोड नहीं किया है, उससे कोई मतलब नहीं है। मैं सिर्फ आपको दिखाना चाहता हूँ कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आकर के एक्सपोर्ट पे क्लिक करके यहाँ पर डाउनलोड कर लूँगा। तो इसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ कि एप्लीकेशन काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए चलते मेरे मोबाइल स्क्रीन की तरफ। मैं इस एप्लीकेशन को अपने फोन पर इंस्टॉल करता हूँ, देखता हूँ कि ये काम करता है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए चलते मेरे मोबाइल स्क्रीन की तरफ। तो मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन की तरफ। तो चलिए मैं इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन पर इंस्टॉल करता हूँ, फिर इसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ कि ये काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो इंस्टॉल, तो ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन ओपन हो चुका है, और अभी तक तो फिलहाल यहाँ पर कुछ ऐड नहीं आया है। चलिए कुछ देर वेट कर लेते हैं हम लोग, ऐड आ जाएगा। तो जब तक मैं यहाँ पर पिक को क्लिक करके देखता हूँ मुझे वॉइस प्ले हो रहा है या यहाँ पर कि नहीं, ठीक है। तो मैं पहले लायन का करता हूँ, ठीक है। लायन, डॉग, मुर्गा, कैट, गॉट, डक, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ये वाला एप्लीकेशन ठीक तरह से काम कर रहा है, ठीक है। तो आई होप अब आपको आइडिया मिल गया होगा कि आप भी इस तरह का एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। रहा बात, आप सोचते होंगे कि ये सारा वॉइस आपको कहाँ मिलेगा, तो आप गूगल पे सर्च कीजिएगा एनिमल वॉइस करके, तो आपको बहुत सारा वॉइस मिल जाएगा। आप उसको डाउनलोड करके अपने एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आप भी इस तरह का अपने लिए एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं आपको इसी तरह की वीडियो बना के देता रहूँ। मैं चैनल में इसी तरह की वीडियो बनाता रहता हूँ, जैसे कि वेबसाइट कैसे बनाते हैं, इंटरनेट से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स आपको सिखाता रहता हूँ, प्रोग्रामिंग सिखाता रहता हूँ, और भी बहुत सारे टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाता रहता हूँ। तो अगर आप इन सब चीज़ों में इंटरेस्टेड हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप इन सब वीडियो को मिस नहीं कर पाए। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। उससे होगा ये, मैं जब भी कोई वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे इस वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।